Hey guys, good morning everyone. Welcome back to the online class. Today I'm here with the new pathways book in which we are going to start a new chapter that is about Sir Lawley's ghost. You know about ghost? What is that? Boot, right? So here are some starter given which is very interesting. Happy Halloween. You must have heard the name of Halloween, right? Halloween is a holiday which is celebrated each year, okay, on October 31st. Okay, this is the tradition originated with the ancient culture festival of Ireland. ये आयरलैंड का ये हेलोवीन फेस्टिवल है, ठीक है? यहाँ पे लोग क्या करते हैं, बॉनफायर्स लगाते हैं, वियर कॉस्ट्यूम्स of ghosts like vampires, like some skeletons. You must have seen about Halloween festival. वहाँ पे सब लोग भूतिया ड्रेस पहनते हैं, ठीक है? Like you can see in the pictures. Have you ever tried to scare your friends or family? क्या आपने कभी किसी को डराया है? Comment section में comment करके बताओ मुझे. Have you ever scared some people, some your friends? किसी को आपने डराया है कभी? Here are a few tricks to try during Halloween. ठीक है, अगर आप हेलोवीन सेलिब्रेट कर रहे हो, लाइक 31st October को अगर आप सेलिब्रेट कर रहे हो, तो what can be the greatest idea, okay? Buy a few pairs of plastic eyes or cut round eyes using black and white paper. Stick the eyes using wheat dough onto apples, oranges, watermelons, coke and milk bottles. Kept in refrigerator, invite your friend or brother sister to enjoy a cold drink from the fridge and happy Halloween, right? मैं जैसे आपने पिक्चर में देखा, लाइक किसी भी पेपर को कट करो राउंड में, उसमें ब्लैक और वाइट का करो एंड उसको सारे वेजिटेबल्स मिल्क बॉटल्स भी स्टिक कर दो एंड किसी को भी बोलो गेट खोलो फ्रिज का एंड हैव सम ड्रिंक. तब क्या होगा, वो डर जाएंगे एंड यू कैन से हैप्पी हैलोवीन, ओके? And the next idea is that this mouse in the cereal box or biscuit tin will send your friend and family screaming eat chee. Aisa jo aap picture mein dekh rahe ho, mouse send karna, but that is not the actual mouse, okay? Make this mouse using beetroot. Beetroot aap logo ne khaya hoga, chukundar, right? You can cut the beetroot in half and let the root of vegetable hang out of the box of the tin to look like a mouse tail. और जब वो डर जाएंगे ईची, you can say happy Halloween. क्या करना है, जो beetroot उसको half cut करो, उसको अंदर डालो और उसको जो tail होता है उसको बाहर रखो. ऐसे वो डर जाएंगे obviously and you can like tell them happy Halloween, okay? डराना है. So it is about a story. We are going to start a story which is about Lawley's boarding school had two type of resident, okay? ये Lawley's boarding school है. You have heard about the boarding school, right? तो यहाँ पर two type के residents थे रहने वाले, okay? Boys and the ghost. क्या? Boys and the ghost. The 200-year-old school had all the features that made it an absolute paradise for ghosts. मतलब 200 साल पुराना जगह था, तो obviously वो एक familiar जगह हो जाएगा ghost के लिए, right? The huge sunlight blotting trees, the lengths of gloomy corridors light only by the cobweb filtered light that struggled in through the high ventilators. मतलब वहाँ पे सन का जो लाइट आ रहा था, कोवेब्स का मतलब क्या होता है, मकड़ी का जाल, ठीक है? वहाँ से लाइट आ रहा है, ओके? एंड वो लाइट कॉरिडोर्स मतलब गलियारा जो होता है वो सभी को लाइट कर रहा है. थ्रू द वेंटिलेटर्स ऑल्सो, वेंटिलेटर्स जो घर में होते हैं वहाँ से लाइट आ रहा है. ऑफर्ड एंडलेस अपॉर्चुनिटीज फॉर द फेवरेट पास टाइम ऑफ गर्ल्स. गर्ल्स मीन्स द मॉन्स्टर्स, ओके? राक्षस स्केयरिंग ह्यूमन्स. उस टाइम का वो सबसे बेस्ट टाइम होगा किसी को डराना. एंड वॉट मेड दिस इवन मोर फन फॉर द गोस्ट वॉज अबाउट द 750 बॉयज़ इन द बोर्डिंग स्कूल
वी आर अवेलेबल एंड विलिंग टू बी फ्राइटेंड एट एनी टाइम ऑफ द डे और द नाइट. मतलब भूतों के लिए सबसे अच्छा हो गया कि वो किसी को भी डरा सकते. लाइक 750 स्टूडेंट्स वी आर लिविंग देयर एंड दे कैन ईजली स्केयर देम राइट. And they were available there, and they were a night too. They obviously get afraid of that. But newcomer Arjun scornfully became like he declared that he did not believe in ghost. वो उसने बहुत ही अच्छे तरीके से like ये मीन्स disrespect करते हुए बोला क्या कि ये यार this ghost is कुछ नहीं होते हैं. This is all bakwas. They shocked the boys, and what was worse was Arjun mocked the idea of the ghost of Sir Lawless. ठीक है, उसने एक झूठ बोला लाइक कैसे बोलते हैं बात बना के बोला. इट वॉज द ओल्डेस्ट लेजेंड इन द स्कूल दैट सर लॉलेस रूम्ड कैरिंग अ ब्लड स्टेन्ड पिलो व्हेन अर्जुन कॉल्ड द लेजेंड द फनीस्ट स्टोरी ही हैड एवर हर्ड. The boys planned to teach the newcomer a lesson. How could anyone dare laugh at the chief ghost? Okay, so मतलब सब बच्चों को अर्जुन ने क्या बोला कि मैंने एक ऐसा स्टोरी सुना है द लेजेंड जो उन लोग को डराने के लिए कि सर लॉलेस जो ब्लड स्ट्रेंड पिलो लेके सबको डराते हैं उसने ये स्टोरी सुनाया. तो बच्चों लोग ने जो 750 ऑलरेडी रह रहे थे उन्होंने क्या सोचा कि इसको कुछ लेसन पढ़ाना पड़ेगा लाइक कुछ उसको दिखाना पड़ेगा है ना. एंड हाउ कैन ही मेक फन ऑफ दैट चीफ गोस्ट. नाउ विल रीड द चैप्टर एंड विल गेट टू नो वट एग्जैक्टली हैपन्ड. ओके, द प्लान वेन इट वॉज वर्कड आउट इन डिटेल वॉज समथिंग एनी वन कुड बी प्राउड अबाउट. मतलब जो प्लान बना अगर कोई सुने इट कुड बी रियली प्राउड. Rohan had decided to use his own pillow and managed to get hold of a long handle broom, the kind used to clean cobwebs. Okay, मतलब जो हम लोग पहले के टाइम में क्या होता था, अभी तो सीलिंग्स बहुत हाई नहीं होते, इट इज़ वेरी इजी टू रीच राइट. तो क्या करते थे वो लोग पहले के टाइम में, बड़ा बड़ा लकड़ी का वो रहता था स्टिक, उसमें वो ब्रूम्स को बांध कर मकड़ी का जाल वगैरह घर में रहते थे तो उसको हटाया जाता था उस ब्रूम से. ओके, तो रोहन ने वो चीज़ मैनेज किया और एक पिलो को लेकर क्या किया, रेड स्टेन से रंग दिया लाइक जैसे अर्जुन ने डिस्क्राइब किया था सर लॉलेस के बारे में कि वो डराते हैं. सिंस द स्कूल हैड बिन बिल्ट इन द लेट 19th सेंचुरी द एक्स्ट्रा हाई सीलिंग रिक्वायर्ड द ब्रूम्स with impossibly long handle to clean them. मतलब yes, वो 19th century का building बना हुआ था, of course उसका ceiling तो high ही होगा right. तो जब high था तो वहाँ पर तो brooms रहते ही, तो उसको manage किया रोहन ने एंड उसको किसी तरह से tie up किया. and they wanted to बस जो अर्जुन था जो न्यू कमर उसको वो सबक सिखाना चाहते थे. In order to make the broom invisible in the dark, he smeared the bamboo handle with a damp mud. उसने क्या किया, उसको अच्छे से like mud कीचड़ okay उसको रंग दिया so that night में वो जो broom stick है वो दिखे नहीं. When no one was around, he practiced how the pillow supposed to belong to the ghost would appear to float in the dormitory. Dormitory का मतलब क्या होता है, सो डॉर्मेटरी का मतलब ये होता है ना लाइक एक रूम जहाँ पे नंबर ऑफ बेड्स हो फॉर स्लीपिंग एंड दिस इज अप्लाइड फॉर द स्टूडेंट्स. ओके, डॉर्मेटरी. ओके, सो बाय बीइंग अटैच्ड टू द बेड रूम स्ट्रिक्स ही वाज डिलाइटेड व्हेन ही वाज सॉ टेरिफाइंग द इफेक्ट वाज लाइक वो जैसे आप लोग पिक्चर में देख रहे हो वो बांध के उसको हिला रहा था सो दैट ही कुड सी कि वो कितना लाइक इफेक्टिव हो सकता है अर्जुन को डराने के लिए. द फाइनल टच वॉज टू इंस्ट्रक्ट द अदर बॉयज इन डॉर्म हाउ टू बिहेव ऑन द नाइट व्हेन द घोस्टली पिलो मेड इट्स ड्रामेटिक एंट्री इन टू द डॉर्मिटोरी. ओके, तो अभी फाइनल पार्ट क्या था कि जब ऐसा कुछ होगा तो सारे बॉयज़ को एक्टिंग करना है कि वो डर रहे हैं. ठीक है,
On the night of the ghostly visit, it took the excited boys a long time to fall asleep. मतलब वो लोग इतने एक्साइटेड हो गए कि वो लोग सो नहीं पा रहे थे, ठीक है. बट रोहन हिमसेल्फ वॉज सो टायर्ड बाई द मॉर्निंग ग्रीवलिंग प्रैक्टिस सेशन फॉर देयर स्कूल एनुअल क्रॉस कंट्री. लाइक ही वॉज प्रैक्टिसिंग फॉर हिज लाइक स्कूल एनुअल फंक्शंस ऑल्सो ही वॉज प्रैक्टिसिंग रोहन, ओके. एंड ही वॉज सो एग्जॉस्टेड, मतलब इतना टायर्ड हो गया था दैट ही फॉल एस्लिप. Marathon that he slept right through the faint digital beeping of his alarm clock. मतलब वो अलार्म क्लॉक जो उसका था वो वहीं पर जाकर सो गया. When he finally woke up with the start, he realized that he had overslept. मतलब जैसे वो उठा उसको लगा that वो कुछ ज़्यादा ही सो गया. He shone the torch at his alarm clock. It was already 3 in the morning. But it was still dark and daybreak in the Nilgiris was several hours away. Like वो जब उठा उस वक्त तो कितने बज रहे थे उस वक्त? 3. कितना? 3 बज रहे थे, ठीक है. 3 बज रहा था उस वक्त में. एंड Nilgiris में ऑलरेडी वहाँ डार्क होता है, ओके. ही felt under his bed. Yes, the pillow he had prepared was the right there. वो नीचे झुका और क्या देख रहा है कि वो जो पिलो बनाया था वो घोस्टली विजिट के लिए तो वो है या नहीं. तो इट वॉज देयर. नॉट टू लेट फॉर द घोस्ट टू मेक इट्स अपीयरेंस, ही डिसाइडेड एंड वॉज अबाउट टू टिपटो आउट ऑफ बेड व्हेन अ फैमिलियर ग्रंटिंग साउंड वॉर्न्ड हिम दैट द डॉर्मिटरी डोर वॉज बीइंग ओपेंड. इट वॉज अनलाइक देयर हाउस मास्टर टू पे सच अ लेट विजिट टू द डॉर्म. हु डिड द सॉफ्ट फुटस्टेप बिलोंग टू देन. मतलब वहाँ पे रोहन को एक आवाज़ आया है ना, वो एक आवाज़ था एंड ही डिसाइडेड टू लुक दैट, ओके. अचानक उसको एक आवाज़ सुनाई दिया और डॉर्मिटोरी का वो जो गेट था वो खुला. फिर वो सोचने लगा इट इज़ वेरी अनलाइक, बहुत अनयूजुअल है कि यहाँ पे कोई आया. बिकॉज हाउस मास्टर तो आते रहते हैं रात में हमें देखने के लिए, बट ये ऐसे इतने सॉफ्ट फुटस्टेप में कौन आ रहा है. व्हेन ही डिस्कवर्ड द रीज़न फॉर द फुटस्टेप, आइसी प्रिकल्स ऑफ फियर क्रेप्ट डाउन हिज स्पाइन. अभी वो इतना डर गया उस चीज़ को देख के जो वो देखा. फॉर एडवांसिंग स्लोली इनटू द डॉर्मिटरी वाज अ ब्लड स्टेन्ड पिलो. जो पिलो उसने रेडी किया था अर्जुन को डराने के लिए, अभी वैसा ही पिलो वो देख रहा है. होल्डिंग इट वॉज अ हिडियस पेयर ऑफ घोस्टली वाइट हैंड्स मेड मोर टेरिफाइंग बाई द फैक्ट दैट दे वेयर अटैच टू एनी फिगर. जैसे आप पिक्चर में देख रहे हो वैसा वो दिख रहा था. हाथ तो आधा कटा हुआ था विदाउट द ब्लड एंड पिलो में ब्लड लगा हुआ एंड इट इज़ स्विंगिंग इन द एयर. रोहन्स ब्लड टर्न्ड कोल्ड. नाउ वो देख कर वो इतना डर गया. ही फंबल्ड अंडर हिज बेड अगेन. वो एकदम डरते हुए लाइक वो बेड के अंदर बैठ गया. वंडरिंग वेदर एनी ऑफ द बॉयज हैड डिसाइडेड टू स्टार्ट द ट्रिक विदाउट हिम. मतलब वो ये देखना चाह रहा था कि जो पिलो हम बनाए वो नीचे है या नहीं है, क्योंकि वो सोचा क्या कि मे बी बॉयज़ लोग पहले ही स्टार्ट कर दिया होगा, हम इतने लेट नाइट तक सो रहे थे और मेरे बिना ही वो डराना शुरू कर दिया. नो, द पिलो ही हैड प्रिपेयर वॉज स्टिल देयर व्हिच मेंट दैट ही वॉज ही नो इट वॉज इम्पॉसिबल. मतलब नाउ ही इज़ टॉकिंग टू हिमसेल्फ लाइक रियली वो वही है, नहीं वो नहीं हो सकता. लाइक सर लॉलेस घोस्ट जो अर्जुन ने बोला था. बट देयर इट वॉज अ पिलो एक्चुअली फ्लोटिंग फॉरवर्ड इन टू द रूम हेल्ड बाई अ ब्लडलेस पेयर ऑफ सीवियर हैंड. वॉज इट एग्जैक्टली अ घोस्ट. ही वंडर्ड हिज हर्ट थंडल वाइल्डली एंड ब्लड पाउंडिंग इन हिज ईयर्स. नाउ ही वॉज क्वाइट अफ्रेड दैट वॉट इज़ हैपनिंग. ये तो वही हो रहा है जो अर्जुन ने बोला था, एक हवा में पूरा झूल रहा है
बिना ब्लड का हैंड है वो कटा हुआ है, तकिया पकड़े हुए है, ब्लड है उसमें, वो स्विंग हो रहा है। एंड नाउ व्हाट हैपेंड, वो इतना डर गया, लाइक हिज हार्ट बीट वॉज लाइक थंडिंग, मीन्स लाइक इतना जोर जोर से बीट करना, दैट ही वॉज लाइक टोटली फ्यूल घोस्ट। हिज थ्रॉट वॉज सो ड्राई विथ फियर दैट हिज वॉइस इमर्ज ओनली एज फीबल विस्पर, मतलब आवाज़ नहीं निकल रहा था, वो इतना डर चुका था। देयर्स अ घोस्ट, ही ट्राइड अगेन एंड दिस टाइम अ फ्यू स्लीपी हेड स्ट्रीट अवेक। अब वो जैसे घोस्ट बोला, जितने लोग वहाँ सो रहे थे कुछ लोगों ने सर ऊपर करके देखा, एंड सब लोगों को तो ये पता था कि दे हैव टू एक्ट, लेकिन तकिया और ब्रूम सब चीज़ वहीं पड़ा हुआ था और ये एक्स्ट्रा वहाँ पर हो रहा था। सीइंग द ब्लडी पिलो द बॉय सिंपली अज्यूम दैट रोहन प्लान वॉज वर्किंग। अभी जैसे सब लोग ने उठा, सबको लगा कि अरे रोहन का प्लान तो वर्क कर रहा है। सम ऑफ देम इवन गिगल बिफोर फॉलोइंग द इंस्ट्रक्शन दे हैड टू गिवन अर्लियर, दे बिगैन स्क्रीमिंग एंड श्रीकिंग एंड प्रिटेंडिंग टू बी अफ्रेंड। पहले सब लोग हंसने लगे, ठीक है इंस्ट्रक्शन दिया हुआ था कि जैसे वो लोग देखेंगे तो उनको एक्टिंग करना है डरने का, लेकिन यहाँ देखने के साथ सब लोग पहले हंसने लगा कि अरे अरे रोहन का तो प्लान जो वर्क कर रहा है, हम लोग को एक्टिंग करना शुरू करना है, और उसके बाद ही वो लोग चिल्लाने लगे लाइक घोस्ट इज देयर, घोस्ट इज देयर। देयर वॉज सो मच कन्फ्यूजन दैट नो वन नोटिस दैट रोहन हिमसेल्फ वॉज सिटिंग स्टिफली इन हिज बेड। अब किसी को ये नहीं पड़ा हुआ था कि रोहन तो वहीं पर बैठा हुआ है, अभी यहाँ पे ये जो वर्क है, जो प्लान है, ये कौन मतलब एग्जीक्यूट कर रहा है, वो लोग इतना भी नहीं सोचे। इंस्टेड ऑफ बीइंग आउटसाइड द डॉर्मिटरी स्टीयरिंग द पिलो विद द लॉन्ग ब्रूम स्टिक, मतलब ये सब चीज़ देखने के अलावा वो लोग क्या इंजॉय कर रहे थे, वो जो पिलो ब्रूम के साथ हिल रहा था, सबको क्या लगा कि ये रोहन कर रहा है, बट ये रोहन वॉज नॉट देयर, इट वॉज सम घोस्ट देयर। ओके, तो वो स्टिक में बांध के वैसे ही हिल रहा था जैसे उन लोगों ने प्लान किया था। ठीक है, तो अभी सब लोग तो ये प्लान सोच रहे थे कि रोहन का प्लान है ये, तो सब लोग डरने का नाटक कर रहे थे, लेकिन यहाँ तो रियलिटी हुआ था, है ना। रोहन क्या कर रहा था वहाँ पे, वो डर गया था कि जो एग्जैक्टली हम लोग सोचे वो हो रहा है, तो वो तो बेचारा पूरा डरा हुआ था। बट देयर फ्रेंड मीन्स हिज फ्रेंड वेयर क्वाइट मीन्स हैप्पी कि रोहन का प्लान वर्कआउट कर रहा है, और अर्जुन ऑब्वियसली डर जाएगा, जो न्यू कमर बॉय था जिसको बिल्कुल भी डर नहीं था इन सब चीज़ का, एंड ही टोल्ड दैट ही डजंट बिलीव इन दिस घोस्ट एंड ऑल। देयर वॉज द स्क्रीम कंटिन्यूड फॉर अ लॉन्ग टाइम इवन आफ्टर द पिलो हैड रिट्रीटेड फ्रॉम द डॉर्मिटरी, द बॉयज वेयर हैविंग सच फन दैट इट वॉज सम टाइम बिफोर दे रिमेंबर्ड द टारगेट of the trick and turned their attention to Arjun. To their satisfaction, they saw that his eyes had turned saucer-shaped with horror. मतलब वो लोग देखा कि अभी देखते कि अर्जुन को डर लग रहा है कि नहीं, और जैसे वो लोग देखे तो क्या देखे कि अर्जुन वहाँ पर पूरा डर के बैठा हुआ है ना। As for Rohan, the boys were filled with admiration that what they assumed was his eye superb acting. अभी रोहन का जो वो सोच रहे हैं कि रोहन ने बहुत अच्छा एक्टिंग किया है अर्जुन को डराने के लिए, राइट, वो लोग क्वाइट एडमायरिंग, मतलब क्वाइट उसके लिए अप्रिशिएट करें कि वाह तुम्हारा एक्टिंग बहुत अच्छा रहा। फॉर इवन द हेयर इन हिज आईब्रोज वॉज स्टैंडिंग ऑन एंड इन टेरर। अभी रोहन का क्या हाल था, जो आईब्रोज का जो उसका हेयर है वो खड़ा हो गया था, मेकिंग हिज बुशी ब्रोज लुक लाइक टू हेयर ए कैटरपिलर ऑन हिज फोरहेड। मतलब इतना खड़ा, इतना डर गया था वो कि इसका आईब्रोज खड़ा हो गया था, एंड जस्ट लुक लाइक ए कैटरपिलर्स ऑन हिज फोरहेड। एंड दो ही केप्ट रबिंग हिज आर्म्स द गूज़बम्प्स ऑन देम, इट डिडंट सबसाइड टिल द नेक्स्ट डे, व्हाइल द मेटल ब्रेसेस ऑन हिज टीथ हैड एक्चुअली कम लूज बिकॉज हिज टीथ हैड बीन शार्टरिंग ऑल नाइट, लाइक like this when in cold means winter season, or when we shivers our teeth, wo teeth awaaz karta hai na, waisa uske saath ho raha tha. And how were they to know their perfect was wasn't acting,
एंड दैट हिज फ्राइड वॉज टोटली जेन्युइन. सबको लग रहा था कि वो एक्टिंग कर रहे हैं एंड द एक्टिंग वॉज सुपर, है ना, लेकिन नोबडी नोज दैट इट वॉज एक्चुअली एंड ही वॉज क्वाइट अफ्रेड. वो जेन्युइन था, वो सच में डर गया था क्योंकि प्लान नहीं था, वो कुछ अलग ही हो रहा था. वो प्लान किया वो तो हुआ ही नहीं, लेकिन ये अलग से अपने आप हो रहा था. सो ही वॉज टोटली स्केयर्ड. लेकिन दूसरे बॉयज ये सोच रहे थे कि रोहन ने ये सब चीज़ प्लान किया है और उसका प्लान वर्कआउट कर रहा है. सो लेटर विल सी टुमोरो कि आगे क्या हो रहा है. ठीक है, दैट वॉज एक्चुअली गोस्ट और समवन एल्स वॉज देयर. ओके, सो दिस इज ऑल अबाउट द चैप्टर. रीड द चैप्टर, फाइंड आउट द वर्ड मीनिंग विच आर डिफिकल्ट फॉर यू एंड प्लीज़ हैलोवीन का ये आप ट्राई कर सकते हो विद योर पेरेंट्स और योर ब्रदर सिस्टर. ओके, एंड प्लीज़ आप कॉमेंट कर सकते हो मुझे लाइक वेदर यू हैव ट्राइड दिस, किसी किसी को आपने डराया है नहीं. ओके, सो हैव अ नाइस डे टू ऑल. बाय एवरीवन.